हेलो दोस्तों, माय नेम इज़ शुभम फ्रॉम PBR मोटरसाइकिल। आज की जो हमारी वीडियो है वो है 2007 मॉडल। ये फुल रेस्टोरेशन के लिए आया हुआ है हमारे पास। इस बुलेट की हम आपको पहले की ओल्ड कंडीशन दिखा रहे हैं कि ये बाइक पहले कैसी थी। इस बुलेट का भी सारा ही इंजन का काम हुआ है। कंडीशन आप देख ही सकते हो कि क्या कंडीशन है इस बाइक की। ये हम आपको पहले की इसकी ओल्ड कंडीशन दिखा रहे थे। आइए फिर आगे करते हैं वीडियो शुरू। दिखाते हैं आपको जो जो हमने काम किया है। वीडियो पसंद आई शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।